भैया मैच हार गया ना। वाह यार ना, मैच को छोड़ो यार, काम करने दो मड़ा। अच्छा अच्छा ओके, ये थोड़ा ड्राइंग देख के बताएगा ना। इधर दो मैं देखता। तेरा तो गेम बचाना पड़ेगा। ये इधर से दीवार ऐसे जाएगा, फिर ये नीचे। गजब बेइज्जती। ये मत बोलो, ये मत बोलो तुम। क्लाइमैक्स। और यहाँ पे 6 इंच का जो है ना गैप रखना है, और लेवल 0 होगा, ठीक है। कैसी लगी आगे स्वाद।